अंदर इस प्रकार का भंगार सा पड़ा हुआ था। तो आज इस एम्पली को हम रिपेयर करने वाले हैं फ्रेंड्स, तो बनी रहिएगा वीडियो में। और फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फ्रेंड्स चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स आप देखिएगा इसमें क्या क्या प्रॉब्लम है। तो चलिए फ्रेंड्स हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये ब्लूटूथ है फ्रेंड्स, इसका यानी कि रिबन निकाल देंगे। फ्रेंड्स ऐसा ही जुड़ा हुआ है। चलिए इसको आप अच्छी तरीके से फ्रेंड्स निकाल लीजिएगा। तो फ्रेंड्स आपको पहले इसको निकाल लेना है। तो फ्रेंड्स इसमें सप्लाई आ रही है, वो भी हम आपको चेक करा देते हैं फ्रेंड्स। देख सकते हो फ्रेंड्स, इसका हम सप्लाई है जो वो अभी हाल अपने इसी सप्लाई में इसके सप्लाई को जोड़ते हैं और आपको बताते हैं कि फ्रेंड्स इसमें सप्लाई है जो आ रही है, इसमें क्या प्रॉब्लम है वो भी हम आपको दिखाते हैं।